अस्सलाम वालेकुम। इब्राहिम मोबाइल रिपेयरिंग में नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आज हमारे पास एक मोबाइल है ठीक है, इन्फिनिक्स और 9 प्ले है। ये इन्फिनिक्स का कोई भी मॉडल हो ठीक है, जिसमें इशू आता है कि जब हम इसमें साउंड लगाते हैं कोई भी सॉन्ग वगैरह कोई भी, तो आवाज़ की कम आती है और शोर बहुत ज़्यादा आता है। जिस तरह मैं अभी एक ये लगाता हूँ वीडियो, तो ये आवाज़, तो यहाँ पे मैंने ये साउंड लगाया है, मैं आपको सुनाता हूँ हेड फ्री आगे तक। इस तरह से फटी फटी आवाज़ आती है और आवाज़ से कम ज़्यादा इसमें शोर आता है ठीक है। तो ये जो इस तरह की प्रॉब्लम होती है ठीक है, वो मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से आती है। तो ये इसका यहाँ पे इसका स्पीकर लगा हुआ है, ये इसका स्पीकर लगा हुआ है, लेकिन ये जो मसला है स्पीकर का नहीं होता है ठीक है। ये जो प्रॉब्लम होती है ठीक है, इसके पास इसके साउंड आईसी से होती है। मैं आपको एक दफ़ा ओपन करके दिखाता हूँ। एक दफ़ा ये ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ। स्पीकर चेंज करके भी देख लेते हैं, लेकिन प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगी। तो जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ से होती है ठीक है। तो पहले एक दफ़ा इसको ओपन कर लेते हैं हम। इसको एक बार सब सारे को ओपन कर लेते हैं। तो ये मैंने इसको खोल लिया है ठीक है, ये इसका स्पीकर है ठीक है। हम इसकी जगह कोई और स्पीकर भी लगाएंगे तो वैसे ही शोर का शोर ही रहेगा। जो प्रॉब्लम हमारी है वो सॉल्व नहीं होगी। तो इसको सॉल्व करने के लिए ये इसकी लाइनिंग जा रही है ठीक है, यहाँ पे ठीक है, यहाँ से होती है। कई लोग समझते हैं ये साउंड आईसी लगा है। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये साउंड आईसी ऐसे लगे जिस तरह इसका साउंड आईसी ये लगा हुआ है, लेकिन इसका साउंड आईसी ये नहीं लगा हुआ है ठीक है। ये इसका साउंड आईसी नहीं है, ये वैसे फिल्टर के लिए लगा हुआ है। इसका जो जहाँ पे साउंड आईसी लगा हुआ है जहाँ से प्रॉब्लम आती है मैं आपको दिखाता हूँ। इस पर एक दफ़ा पेस्ट लगा के ताकि बाद में हम चला के भी देख सकें। वो वहाँ से मैं एक बार पेज लगा देता हूँ। इसकी जो प्रॉब्लम आती है मैं आज आपको दिखाऊँगा। आप कोई भी इन्फिनिक्स टेक्नो या कोई भी किसी किस्म का मोबाइल ठीक है जिसमें आप सॉन्ग वगैरह या कोई चीज़ भी लगाते हो तो साउंड से ज़्यादा शोर आता है, तो आप इजीली रिपेयर कर लोगे। तो इस दफ़ा तो हम ये सारे पेस्ट लगा देते हैं। तो इसको सीख गया है ठीक है। लगाने के बाद हम चेक करेंगे। तो बस ये लास्ट में मैं लगाऊंगा, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसकी प्रॉब्लम कहाँ से आती है। तो इसकी प्रॉब्लम जो है ठीक है, ये अगर नीचे वाली जो स्ट्रिप है ठीक है, इसको मैं आपको उतार के दिखाता हूँ। इसकी ये जो नीचे वाली स्ट्रिप है ठीक है, ये इसका जो है ये साउंड आईसी लगा हुआ है ठीक है। ये इसका साउंड आईसी है, ये यहाँ पे ये चार्जिंग वाली साइड पे ये इसका साउंड आईसी लगा हुआ है। तो इसके साउंड आईसी पे हीट वगैरह लगने से साउंड आईसी में इशू आ चुका है ठीक है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है और साउंड क्लियर नहीं दे रहा। तो इसकी जगह पे हम एक अनदर जो इसकी फ्लैक्स है ठीक है चार्जिंग वाली वो लगाएंगे ठीक है। ये इसका साउंड आईसी लगा हुआ है। तो चलिएगा इसमें एक दफ़ा इसको लगा के हम चेक कर लेते हैं और जो प्रॉब्लम है ओके हो गई है।
ये देखिए इस तरह मैंने अब ये देखें अब कितना क्लियर साउंड आ रहा है। ठीक है, कोई भी शोर नहीं आ रहा। मैं एक अनदर वीडियो जो लगा के देख देती हूँ। ये देखिए तो ये जो प्रॉब्लम है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई है कहाँ से आती है और आप इसको किस तरह से सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ इजाज़त दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।